हेलो गाइस, मेरा नाम है ऋषभ और आज है मेरा हाई कोर्ट में डे 6। इसी के साथ मैं निकल जाता हूँ कोर्ट के लिए और कोर्ट पहुँचकर मैं अपनी गाड़ी पार्क कर देता हूँ। गाड़ी पार्क करने के बाद मैं चला जाता हूँ अपने चैम्बर। वहाँ रखता हूँ अपना बस्ता रखकर मुझे जाना होता है क्रिमिनल रेट फाइल को नोटिस कराने। लेकिन वहाँ बहुत होती है भीड़, लेकिन फाइनली आधे घंटे बाद मैंने नोटिस करा ली है। उसके बाद मैं चला जाता हूँ अपने चैम्बर और वहाँ पढ़ता हूँ न्यू क्रिमिनल लॉज। अगर आप एक लॉ स्टूडेंट हो तो आपके लिए ये न्यू क्रिमिनल लॉज पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है।